भाइयों और बहनों, तालियों के साथ स्वागत करें हमारे सभी प्लेयर्स का। सब देख रहे हैं। पहली बार वो अपने फैंस के बीच में बैठा हुआ है, तो आज बहुत मजा आने वाला है। मजा? लेकिन तुमने तो कहा था कि तुम दोनों का कोई रिश्ता नहीं है। उस वक्त हमारा कोई रिश्ता नहीं था। जो भी कोई इस वक्त हमें घर से देख रहे हैं, आप सबको भी बता दूं, आज हमारे बीच एक खास मेहमान भी हैं। स्वागत है लिन योंग का। हेलो लिन, क्या अपने फैंस को हेलो कहना चाहोगे? लिन, लगता है आज तुम अपने पुराने दोस्तों को देखने आए हो। शायद आप लोगों को पता ना हो, यहाँ के लगभग सभी मेल प्लेयर्स लिन के साथ खेल चुके हैं। बस इस बार सबका दिल टूट गया कि लिन ने इस गेम में फिर से हिस्सा नहीं लिया। पर नहीं, बेरी ने अभी अभी कुछ पोस्ट किया है। लिखा है, थैंक यू लिन इस गेम में हिस्सा न लेने के लिए। कोई भी नहीं चाहता कि तुम आकर हमें हराओ। बेरी बहुत मजाक किया है। बेरी ने एक और पोस्ट किया, पिछले साल के एक गेम की वीडियो देखिए जरा। इस वीडियो में आप सभी को एक बात का पता चलने वाला है। ओह नो, सब सामने आ जाएगा। हमारे बीच 2 चाइनीज प्लेयर्स मौजूद है। लगता है इसे देखकर उन्हें मजा आने वाला है। इस वीडियो में हम लिन को देख सकते हैं। सबको पता चल गया, बस इतना ही काफी था। किसे पता था कि ये वीडियो भी दिखाई जाएगी? हमें पता है जो लड़की इस वीडियो में है वो आज गेम खेल रही है। उनका मैच शुरू होने जा रहा है। एक दिन पहले ही हमने देखा इन्होंने गेम को कैसे पलट दिया था। इन्होंने पिछले साल की चैंपियन को भी आसानी से हरा दिया था। तुम कैमरा पर हो। जिनगू वो लिन, तुम पिछले साल यहाँ किसके लिए आए थे? मैं फिर पूछता हूँ, किसके लिए? मैं सवाल फिर से पूछती हूँ, आज किसके लिए आए हो तुम? तुम लोग सब कुछ देख चुके हो। क्या मुझे दोबारा बताने की जरूरत है? हाँ बिल्कुल, हम दोबारा सुनना चाहेंगे। बताइए हमें। पिछले साल एक छोटे से बार में मैंने इन्हें पहली बार देखा था। मैं अंदर नहीं गया, बल्कि मैं बाहर से ही इन्हें देखता रहा 5 मिनट तक। इन्हें बिल्कुल भी नहीं पता था। मुझे अच्छे से याद है कि मैंने उसी वक्त सोच लिया था कि मुझे इनसे मिलना है। मुझे अंदर जाकर कुछ ड्रिंक्स ऑफर करनी है और इनका फ़ोन नंबर लेना है। मुझे अच्छे से पता था कि क्या करना है और मुझे
मुझे इन्हीं की तलाश थी, पर समझ नहीं आया कि इन तक कैसे जाऊं, इन्हें इम्प्रेस कैसे करूं। और ये बहुत प्यारी है, तो मैं क्या बात करूंगा, पहला शब्द क्या बोलूंगा। मुझे डर था कि कहीं कोई गड़बड़ ना हो जाए। सच में मुझे लगा था मैं सब कुछ बिगाड़ दूंगा। समझ गया, लेकिन आज तुमने कर दिया। हाँ, लगता तो है। और शायद ये मान भी जाए। क्या ये अभी तक मानी नहीं है? लिन, तुमने तो दिल तोड़ दिया हमारा। तुम कितने मशहूर प्लेयर बन गए हो और अभी तक सिंगल हो। अजीब बात है। ये सुनकर दिल टूट गया। अब सच बता भी दो सबको, ये सब तुम्हें छोड़ने वाले नहीं हैं। अगर तुमने नहीं बताया तो सब तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगे। सच कहूं तो आज सबकी नजरें तुम पर ही हैं। हाँ, तुम हमें छोड़कर चले गए थे। अब तुम्हें हम सबको खुश करना होगा। बोल दो, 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 बोल दो। वेल, अब मैं क्या ही कहूं। ये बहुत प्यारी है और मैं सारी जिंदगी इनके प्यार का इंतजार कर सकता हूं। मुझे कोई जल्दी नहीं है। मुझे बिल्कुल भी जल्दी नहीं है। बहुत अच्छा किया तुमने। गेम के बाद मेरी तरफ से ड्रिंक्स हैं। ओह गॉश, मुझे तो ये सुनकर रोना आ रहा है। तुम अब ठीक हो ना, रोना बंद करो। ठीक है, अब इन दोनों प्लेयर्स को थोड़ा वक्त देना पड़ेगा क्योंकि गेम शुरू होने वाला है। थैंक यू लिन, आज के लिए ये सब याद रहेगा। तुम ठीक हो ना? गेम शुरू होने वाला है अब। मेरे लिए मुश्किल होगा आज बहुत, क्योंकि तुम बहुत खुश हो और अच्छा खेलने वाली हो आज। यान, तुमने सबको सच क्यों नहीं बता दिया? कितना अच्छा लगता ना। ये सब लाइव चल रहा है, घर पर सब लोग देख रहे होंगे। तो क्या हुआ? हमारे बारे में इसकी फैमिली को पता नहीं था। क्या तुम चैंपियनशिप जीतकर उसकी फैमिली से नहीं मिले? अभी बहुत कुछ जीतना है, तुमसे मिलने से पहले। अच्छा रहेगा। ऐसा ही है ये।